दोस्तों, हुंडई की गाड़ियों में हॉर्न को लॉक अनलॉक करते हुए जो साउंड होता है उसे एक्टिवेट डीएक्टिवेट करने का तरीका। ये चाबी है, चाबी में लॉक अनलॉक दोनों एक साथ दबाओ। लाइट फ्लैश हुई, अब देखो एक्टिवेट हो गया। अब हॉर्न वापस लाने के लिए फिर से दोनों एक साथ 3-4 सेकंड तक प्रेस करना। देखा कमाल।